Hey channel, welcome to my guys. Hey, welcome channel to my guys. Hey guys, channel to my welcome. हेलो गाइस, वेलकम टू माय न्यू गेमिंग वीडियो जिसका नाम है ग्रैनी चैप्टर 2, जिसमें आज हम खेलेंगे ग्रैंडपा के साथ। आज हम ग्रैंडपा के साथ बहुत मस्ती करने वाले हैं गाइस। फिलहाल हम इजी मोड पे खेलेंगे क्योंकि हमारी बस की नहीं है। तो चलो गाइस, स्टार्ट कर चुके हैं हम। सिर्फ ग्रैंडपा के साथ खेलेंगे हम, बाकी ग्रैनी तो ससुराल जा रखी है क्योंकि ग्रैंडपा के साथ लास्ट टाइम उनकी बहुत भयंकर फाइट हुई थी। तो गाइस, डे 1 में हम आ चुके हैं और हम उठ चुके हैं क्योंकि हम बहुत बड़े आलसी हैं। तो इसकी स्टोरी कुछ इस प्रकार है कि हम जा रहे थे कहीं जंगल से और अचानक हमारी गाड़ी खराब हो जाती है। तो हम जैसे ही गाड़ी सही करने मिलते पीछे से हमें भयंकर ढंग से शॉट बजता है। लांडे धक्के मिल चुका है और ये गाइस क्या नाव है जिसमें न पार्ट है न कुछ। फिलहाल मैं इधर कुछ करूँगा तो देखिए इसमें वो अगर हम 5 दिन में मर गए तो ग्रैंडपा में इसी में दबा के मार देंगे। फिलहाल मैंने वो जान की किया और देखिए ग्रैंडपा कैसे इसे मिलने के लिए आ गए। चलो ऊपर इसमें देखते हैं क्या है। कुछ भी नहीं और इसमें भी कुछ नहीं। और भाई आवाज़ सुनो जरा, ग्रैंडपा कितने खुश हो रहे हैं हमारे साथ खेलने में। इसमें भी कुछ नहीं है। फिलहाल इधर शॉर्ट गन की ये सीक्रेट रास्ता है। इधर इस पार क्योंकि हम तो जाने वाले हैं हेलीकॉप्टर से। ब्रो ग्रैंडपा जाते हुए सोने के लिए। तो फिलहाल आप अगर जानना चाहते हैं सीक्रेट तो हम अगली वीडियो डालेंगे, प्लीज़ कमेंट करें अगर आपको जानना है इसमें सीक्रेट। फिलहाल मुझे स्टन गन हो चुकी है। अब हम ग्रैंडपा को भयंकर ढंग से करंट मारेंगे। क्रो मारे गाइस इधर। गाइस क्या घर है इधर, बस पूरा घर खाली पड़ रखा है। ऐसा घर हमारा होता तो हमारे मरे पड़ जाते। 3 मंजिल घर है ये। और ये ग्रैनी ने कल रात ही ग्रैंडपा की फोटो फाड़ दी और अल्फा तब हमारी आएगी। फिलहाल इधर देखते हैं ये दरवाजा लॉक रहता है। तो गाइस वेपन की मिल चुकी है मुझे, शॉर्ट गन। ओ इतनी जल्दी ओपी भाई, ग्रैंडपा को मुझसे कोई नहीं बचा सकता आज। ग्रैंडपा कहाँ आप, आज तो आपकी गोली चढ़ने वाली है। यार इसके अंदर देखना पड़ेगा, इसके अंदर क्या है। डोर हैंडल है गाइस इधर। हम गाइस बोट या डोर से नहीं करने वाले हैं एस्केप, हम हेलीकॉप्टर से भागेंगे जल्दी से गाइस। पहले इधर चलते कहीं पीछे से ग्रैंडपा में सदमा ना पहुंचा दें। फिलहाल ग्रैंडपा अपना म्यूजिक सुनने जा रहे हैं। तो गाइस हम देखिए है और ग्रैंडपा को दौरे पड़ते हुए और ग्रैंडपा कहाँ पड़ गए हमारे। सिक्के लेती क्यों दे रही है ग्रैंडपा को, पता नहीं गले में टांग क्यों घूमते रहते हैं ग्रैंडपा। लगता है इधर बहुत नई नई फिल्म लगा रखी है ग्रैंडपा ने, पता नहीं क्या क्या देखते रहते हैं यहाँ। यार गाइस मैंने यहाँ क्रोबार देखा था, क्रोबार से पहले ऊपर की खोल दी क्योंकि क्रोबार का काम बार बार ऊपर नीचे का हम बक्से खोल देते हैं पहले। फिलहाल इधर एक बक्सा होगा वो गाइस, इसमें गैसोलीन है। ये दरवाजा खुला रखना चाहिए। और गाइस यहाँ बहुत ही पुराना घर है। अभी बिजली कहाँ से आ रही आखिरकार, मतलब ये घर जंगल में है और यहाँ बिजली। वाह भाई वाह गाइस, लगता है आजकल जंगल में भी मंगल हो रहा है। फिलहाल यहाँ से कटिंग प्लायर मिल चुका है मेरे को, अब क्रोबार का कोई काम नहीं है मुझे। और ये ग्रैंडपा ग्रैनी की बहुत सारी यादें वाली पिक्चर है यहाँ। और यहाँ बहुत हाई फाई रूम घर है। सीसीटीवी कैमरा से घर है, जंगल में कहाँ मिलेगा आपको ऐसा घर।
फिलहाल मुझे रैंक मिल चुका है। इसको यहाँ पे फेंकता हूँ, वेपन की भी उठा लेता हूँ। यहाँ पे अटक गया, पहले वेपन की को नीचे फेंकूंगा। अब हम उनके बाथरूम में लैंड होने वाले हैं। गाइस के ग्रैनी नहाती भी होगी, ग्रैंड पर लगता तो नहीं बाथरूम की हालत देख के। और गाइस वहाँ नदी, घर में क्या गंदगी मची रहती है इनकी गाइस। फिलहाल मैं यहाँ से पहले शॉटगन ले लेता हूँ। और ये शॉटगन, अरे भाई ऐसा एक एमो, एक दूसरी एमो। तो ग्रैनी चैप्टर 1 में शॉटगन रहती है जिसमें हम सिर्फ एक टाइम में एक एमो लगा सकते हैं। फिलहाल पहले यहाँ से पानी हटाना पड़ेगा। और गाइस ये पिक्चर यहाँ भी फेंकी हुई है गाइस, मतलब क्या ही लड़ाई हुई इनके बीच में, पूरा घर की हालत ही खराब हो गई। और ये टांगड़ों की पिक्चर ग्रैंड पर की, इसको वहीं करके अपनी शॉटगन उठा लेते हैं। और ओ 4 पाँव भी निकल गए। चल सो जा। और गाइस क्या रो रहा है यहाँ हेलीकॉप्टर की है। ओ भाई, हेलो गाइस, हेलो, चैनल सब्सक्राइब कर देना, ओके। और इतना बड़ा मुंह क्यों हो गाइस, ग्रैंड पा आ चुके हैं हमारे लिए टीम लैंड में। ओ गाइस ग्रैंड में सो चुके हैं। और ये ग्रैंड पा ये पता नहीं इतनी छड़ी हाथ में लेके क्यों घूमते रहते हैं, कुछ काम नहीं है इनका। और ये ऐसे क्या, इसने चड्डी पहन रखी गाइस, वाह पहला कुत्ता देख रहा हूँ जो इसने चड्डी पहनी है। चलो गाइस मैं फिलहाल हेलीकॉप्टर के ऊपर रख के आता हूँ। तो गाइस फिलहाल यहाँ रख देते हैं। बाथरूम में लैंडिंग, यहाँ से सारा सामान ऊपर रखते हुए। गाइस पूरे घर की हालत क्या कर रखी है। गाइस अपनी शॉटगन उठा देता हूँ, इसमें एमो भरनी चाहिए। यहाँ रही है भाई, बिस्तर में फेंक देते हैं। यहाँ मेहमान भी आते होंगे गए, इसको कहाँ कहाँ ये फोटो मतलब क्या फाड़ रखी है इसको। चलो गाइस मैं ऊपर नहीं गया, ऊपर चलते हैं। और ये देख, मतलब पूरा घर है लकड़ी का, अगर मैं आग लगाऊंगा तो ग्रैंड और ग्रैंड पा रहेंगे कहाँ। लेकिन अगर मैं आग लगाऊंगा तो मैं कहाँ जाऊंगा। फिलहाल हाई फाई घर है, इसके अंदर कुछ नहीं। तीनों हमें तीनों पीस मिल चुके हैं पिक्चर के। और यहाँ चलो गाइस सामने दरवाजा भी खुल चुका है। फिलहाल इधर मुझे फिलहाल अपना सारा सामान मिल चुका है। इधर से अपनी शॉटगन उठा देते हैं। शॉटगन ग्रैंडपा भी जिंदा हो चुके होंगे तो। ग्रैंडपा कहाँ मर गया तू? नीचे रखते रहते हैं ग्रैंडपा को, ढूंढते हैं, एक दूर से रखते हैं ग्रैंडपा की। मतलब इस उम्र में जहाँ बूटे सोए रहती है वो घूमते रहती है। अपने
हेलीकॉप्टर में। अब गाइस हमें हेलीकॉप्टर चलाना है। मतलब इतने अमीर है तो बहुत कमाई क्यों है, मुझे समझ नहीं आता। चलते गाइस, मुझे पता चल चुका है कि ग्रैंडपा कहाँ है। सीसीटीवी कैमरा वाला को हमें चेक करे है और उन्होंने हमें देख लिया है। तो ग्रैंडपा आप सामने से ओ गाइस देखो मेरा सब कुछ। I see you. चल सो जाओ। चलो गाइस अभी अपने आप टाइम है, जल्दी से सारा सामान उठा लेते हैं। यहाँ से गैसोलीन उठा देते हैं। चलो भागते हैं निकलो। पहले यहाँ से हेलीकॉप्टर की ऊपर ले जाते हैं। चल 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 ऊपर नहीं आ सकते, गिराने नहीं है उनको। चलो जोर में दर्द है और इन्हें बवासीर भी है। फिलहाल एक ग्लास फ्यूल उठा देता हूँ, ऊपर काम आएगा। बेटा छोटे छोटे खाने में तेरा गैस में। चलो ऊपर जल्दी जल्दी जल्दी। अब क्या इसका जैसे टेप जैसे हमारा हेलीकॉप्टर जुड़ाना है। चलो चलो चल जल्दी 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 जल्दी। ये रहा डॉक्टर टेप या डॉक्टर टेप। फिलहाल मैंने सारा सामान इकट्ठा कर दिया है, अभी ऊपर पटक लेते हैं। और हाँ, लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब कर दें, वरना मैं अपने गले की धूम मारूंगा। मजाक कर रहा है, मेरे भला पर रहता है। कोई बात नहीं, बहुत टाइम हुआ है अपने पास, बहुत ज़्यादा है अपने पास। चल एक और चलो गाइस दोबारा भी खोल चुका है और नॉट एम ही है। एक मिनट, अगर यहाँ से आगे कोई किसी को नहीं करेंगे, ग्लास फ्यूज लगाना पड़ेगा गाइस इधर। मतलब पूरे घर में सामान बिखरा पड़ा रहता है, जगह भी नहीं है। और हम आ गए हैं अपने हेलीकॉप्टर पे। चलो इस ग्रैनी के घर से पूरा सामान उठा लेंगे। और पेट्रोल, यहाँ से पेट्रोल उठा लेते हैं, पेट्रोल उठाएंगे। हेलीकॉप्टर सीट बहुत ही आसान है, ओपी बोलते हैं इसे। मजा मतलब ये डाल भी रहा है, पता ही नहीं चल रहा है। और दिखा देते हैं। ऊपर पड़ गया, ऊपर पड़ गया, ऊपर पड़ गया, ऊपर पड़ गया, बच गया वरना मैं चित्र बनाते हैं। कोई गाड़ी खाना चलो गाइस स्ट्रेट करने वाले को दिखने देते तो करना चाहिए। चलो गाइस उठते हैं यहाँ पर और चलो गाइस हमने स्टे कर दिया है यहाँ ग्रैंड चैप्टर 2 से।
हेलीकॉप्टर स्केप हाई हमारा सिर्फ पार्ट 1 था। अभी हम दूसरे पार्ट में दो स्केप करेंगे। फिलहाल हमने और ग्रैंड पर भी हमें टाटा बाय बाय करने आ गया है। चलो ग्रैंड पर कहीं टंग तो नहीं जाएगा नहीं थोड़ी सी में। चलो गाइस, स्केप कर चुके हैं हम। प्लीज